This is the waterfall we came at after the disappointing नीलम दरिया। ये देखिए, दिस इज ब्यूटीफुल। और ये सारा यहाँ पानी आके रुक रहा है और फिर ये फ्लो कर रहा है, ये जा रहा है। और यहाँ पे ये आ रहे हैं अब हमारे लूसी दोस्त, अब पहुँच रहे हैं हसन, बिलाल, उमर, मोनू शायद रुक गया है, मोनू भी आ गया, वो आ रहा भागता हुआ। बट दिस इज ब्यूटीफुल एंड हमारा सूची है यार, ऐसी कोई बात नहीं। ये रहा पहुंच गया। और ये दिस इज ब्यूटीफुल, मज़ा आ गया। और बस अब मैं जा रहा हूँ अपनी जीन्स चढ़ा के इसमें घुसने, क्योंकि आई कैन नॉट रेजिस्ट वाटर, आई कैन नॉट।